नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संजू दांगी, एसएसडी पेट क्लिनिक मंडीदीप। फ्रेंड्स, आज हम एक नया टॉपिक जो कि अभी ठंड के सीज़न में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, उसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे डॉग में आजकल कफ की प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ऐसा लगता है उनके गले में कुछ फंस गया, बिल्कुल ऐसे खा खा करेंगे और उनको फिर फेस आने लगेगा। और तो लोग ये समझते हैं कि इनके कुछ अंदर फंस गया है, इसलिए ऐसा कर रहा है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये एक वायरल इन्फेक्शन है, कैनल कफ भी हो सकता है और वायरल इन्फेक्शन दूसरा भी हो सकता है। इसकी वजह से ये सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा करते हैं। तो इससे बचने के लिए आप अपने डॉग्स को, अपने पेट्स को सबसे पहले तो बाहर में गर्मी वाली चीज़ें इसको ज़्यादा दें। अगर आप नॉन वेज यूज़ करते हैं तो बॉइल्ड एग दे सकते हैं, चिकन मटन दे सकते हैं। और उसको जितना हो सके सर्दी से बचा के रखें, स्वेटर का यूज़ करें उसको, और प्रॉपर वार्म वाली जगह में रखें, फैन ऑफ करके रखें। और सुबह अर्ली मॉर्निंग उसको वॉक कराने से अवॉइड करें, ताकि जिससे कि उसको ठंड ना ज़्यादा ना लगे और कुछ भी ज़्यादा ठंडी चीज़ें ना दें, जैसे कि ये अपना दही वगैरह भी इस सीज़न में ना दें। और बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि इसके कुछ फंस गया गले में, लेकिन वो गले में कुछ फंसा नहीं रहता है, वो एक्चुअली वायरल इन्फेक्शन होता है, टॉन्सिलाइटिस हो जाती है। उसकी वजह से डॉग जो होता है काफ़ी परेशान होता है, फीवर आ जाता है, खाना छोड़ देता है, और दिन में कम से कम 15-20 बार वो ऐसे ट्राई करेगा कि गले में कुछ फंसा हुआ है उसको निकालने की ट्राई करेगा, जबकि वो एक वायरल इन्फेक्शन है। तो अगर ऐसी स्थिति अपने डॉग में बनती है तो तुरंत अपने नज़दीकी वेटनरी डॉक्टर को दिखाएं और अपने पेट को एकदम हेल्दी रखें और इस ठंड के मौसम से उसको बचा कर रखें।